Okay, good morning. So आज का session I've kept a very small session so that how to proceed, आप लोग को guide करने के लिए कैसे proceed करो, 1 month बचा हुआ है. For those who are appearing from IFOA, आप लोग का 22nd को exam है. And for those who are appearing from IAI, आप लोग का 8th को, and 8th को is paper A, and there is a 1 week gap, and 15th को then you will have paper B. So there is an advantage with IAI कि आप लोग को 1 week for paper B मिल रहा है, right? So, okay, first of all, CS2 as a paper, I know it's very lengthy. And if you say ki pure actuarial journey ka, what are the top 5 papers, agar hum waise rank kare as per difficulty level, to CM1 or difficulty plus it forms the pillars of your actuarial science journey is CM1, CS1, CS2, CM2, and one paper which is a little difficult to clear and also very important paper, which is CP1, right? So in sab mein, agar aap abhi CS2 de rahe ho, this means you have already cleared maybe CS1 or CM1 mein se koi ek. CS1 to for sure aapne kiya hi hai, tab aap yahan pe ho CS2 mein. So aap log ko pata hai ye cheez that we have paper A and paper B, we have R programming, both are equally important, both are 100 marks each. राइट, तो हम लोग को अब आज से लेके व्हाट शुड बी अ स्ट्रेटजी कि हम कैसे अपना, एंड सम ऑफ यू आर आल्सो वर्किंग यहाँ पे, सो कैसे हम अपना टाइम डिवाइड करें, कैसे हम पेपर ए एंड पेपर बी को अपना टाइम डिनोट करें. सो उससे पहले बिफोर दिस आई विल जस्ट क्विकली गिव यू अ ब्रीफ आइडिया, क्योंकि काफी लोग का मैसेज ऐसे आता है दैट विच टॉपिक इज मोर इम्पोर्टेंट, इस बार कौन सा प्रोमिनेंट टॉपिक है. All of these are very questions which are very sub, every day I get these kind of questions, right? But the most important thing यहाँ पे ये जानना है कि last term का अगर हम लोग खाली बात करें, IFOA का I'm saying, अकेले कॉपुलास का 2 सम आ गया था, मशीन लर्निंग का 1 सम आ गया था पेपर ए में. पेपर बी में there was no मशीन लर्निंग क्वेश्चन, there was no EBT, there was no mortality projection, कहीं पे भी नहीं था ये दोनों टॉपिक्स. तो in that way you cannot say कि particular topic is important, particular topic is not important. समझ लो, क्योंकि कोई भी topic से कुछ भी आ सकता है. If last time EVT mortality projection was not there and last time copulas के 2 sum आ गए, machine learning का paper में 1 sum आ गया which was unexpected and paper B was also unexpected नहीं बोल सकते, but yes उसमें machine learning का question नहीं आया था. So after all of these things and plus MCQs nahi aaye the, because all of us had this in our mind ki IFOA se MCQ to aaye gaye, right? But MCQ nahi aaya tha, it was there in IA but it was not there in IFOA. So you cannot actually clearly predict the paper, you should be ready for everything which is happening. To teen cheez aap logo karna hai, paper A padhna hai, paper B padhna hai, plus at the same time you have to practice a little bit of word. You already have given CS1 in word, if many of you have given. अगर आपने कोई भी paper word में नहीं दिया है अभी तक, तो this will, if this is your first paper in word, then definitely you have to practice minimum of 4-5 hours every week. Why I am saying this is because directly when you sit in the exam, वो बहुत difficult हो जाएगा to write it down in the word. Even if your typing speed is really good, पर आप उसको नहीं type कर पाओगे. Unless and until you practice all the questions. When I say all the questions, all different type of questions in word. So, सबसे पहले just talk about कि कैसे हम word में practice कर सकते हैं. इसके लिए what you all can do is हर एक compiler का, हर एक type का एक सम practice कर लो. For example, time series है. ठीक है? Time series में कितने ही different type के sums होंगे? 4 to 5. उन सबको word में एक बार practice कर लो. ठीक है? For example, when we say we have survival, तो उसमें हम लोग का कितने टाइप के, सपोज चैप्टर 6 to 8 में कितने टाइप के सम्स मिलेंगे? 4 to 5 अगेन उतने भी नहीं मिलेंगे, डिफरेंट टाइप्स में बता दूं. कैप्टन वेयर, नेल्सन आले, कितने ही टाइप के सम्स मिल जाएंगे? 4 to 5 अगेन, उसको सबको वर्ड में. सो एक बार अगर आपका सारा वर्ड में प्रैक्टिस किया हुआ रहेगा, देन इट विल बी रियली हेल्पफुल इन द एग्जाम. तो वो आपके लिए ओवरवेलमिंग नहीं होगा. दिस इज फर्स्ट पॉइंट यू नीड टू कीप इन माइंड, राइट? सेकेंडली, जो हम लोग मॉक कंडक्ट कर रहे हैं, मेक श्योर यू डू इट इन वर्ड इटसेल्फ. मैंने पर्पसली एमसीक्यूज हमने नहीं डाला है. व्हाई? बिकॉज वी सॉ दैट एमसीक्यू नहीं आया था लास्ट टाइम. तो इट्स बेटर कि आप विदाउट एमसीक्यू ही, लाइक वी शुड बी प्रिपेयर्ड फॉर द वर्स्ट, राइट? दैट इज व्हाट वी बिलीव, वी शुड बी प्रिपेयर्ड फॉर द वर्स्ट सिनेरियो.
तो उस केस में हम लोग ने एमसीक्यू नहीं डाला पर्पसली, तो आप लोग को 3 hours 15 minutes में यू हैव टू कंप्लीट दैट पेपर। ओके, अगर आपका नहीं कंप्लीट हो रहा इट्स फाइन, यू ऑल नो वेर यू गाइज आर लैकिंग आइदर इन द टाइपिंग स्पीड और कॉन्सेप्चुअल प्रॉब्लम्स। अब बात आता है, सो दिस इज योर एंटायर वर्ल्ड, आप लोग को ऐसे मिनिमम ऑफ 4-5 hours एवरी वीक फॉर यू गाइज इट्स फाइन, ठीक है। टाइपिंग स्पीड अगर अच्छा है दैट्स एन एडवांटेज विच यू ऑल हैव, करेक्ट। ओके, सो दिस वॉज वर्ड। नाउ कमिंग टू हाउ टू डिस्ट्रीब्यूट बिटवीन पेपर ए एंड पेपर बी, ये चीज मैं बहुत ऑनेस्टली विथ एक्सपीरियंस बता रही हूँ कि पेपर बी समटाइम्स प्रूव्स टू बी सो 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 बेनिफिशियल कि वही एक पेपर आपको पास भी कराते हैं। आई विल नॉट टेक नेम्स यहाँ पे, बट लास्ट टाइम एक जन का पेपर ए, उसका वर्ड में कुछ समथिंग क्रैश इन हर लैपटॉप, समथिंग हैपेंड एंड शी कुडंट कंप्लीट पेपर ए। शी वॉज अ वेरी गुड स्टूडेंट, शी पास बिकॉज ऑफ पेपर बी, उसका पेपर बी बहुत अमेजिंग गया था। सो दैट इज द रीजन आई कैन से दैट पेपर बी इज रियली इम्पॉर्टेंट। फर्स्टली सेकेंडली आर प्रोग्रामिंग है, इसमें आप लोग को कोड्स हेल्प टैब में सब सामने में रहते हैं, यू जस्ट हैव टू अप्लाई इट। लास्ट टाइम पर अगर आप IFOA का पेपर बी देखोगे इट वॉज ऑल अबाउट राइटिंग फंक्शंस, तो अगर वो आर का बेसिक्स आपका सही था ना तो वो कोई भी वो पेपर अटेम्प्ट करके क्लियर कर सकता है। इट वॉज सो इजी पेपर, पेपर बी इट वॉज सो इजी, जस्ट यू हैव टू मेक 4-5 different types ऑफ फंक्शंस। थर्ड क्वेश्चन जो था वो तो ऑलरेडी वी कुड हैव असेस्ड विद द डेटा विच दे हैड गिवन अस कि हाँ इस टर्म्स में ही क्वेश्चन आएंगे। सो ये जो हमारा पेपर बी है दैट इज इक्वली वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड हैव सीन स्टूडेंट्स एक्चुअली क्लियरिंग द पेपर बिकॉज ऑफ पेपर बी। तो उसको एवरी डे 1.5 to 2 hours दो, अगर आप 2 hours नहीं दे पा रहे हो 1.5 hours प्लीज निकालो। एंड हाउ टू डिवाइड टाइम, व्हेन आई से एट द एंड ऑफ द डे व्हेन यू आर टायर्ड व्हेन यू आर गोइंग टू बेड उस समय यू कैन डू पेपर बी, क्योंकि पेपर बी में क्या है यू जस्ट हैव टू गो थ्रू इट, यू डोंट हैव टू ऑलवेज। अगर आपने एक बार प्रैक्टिस कर लिया है सारा कोड्स इन योर आर प्रोग्रामिंग यू कैन जस्ट अगेन गो थ्रू इट इंस्टेड ऑफ प्रैक्टिसिंग प्रैक्टिसिंग इट इन आर। कुछ कुछ चीजें कर लिया प्रैक्टिस बट बाकी यू कैन जस्ट गो थ्रू इट, सो दैट शुड बी द लास्ट थिंग यू स्लीप विथ, ठीक है, पेपर बी। और सुबह उठ के अगर आप पढ़ते हो द फर्स्ट थिंग यू स्टार्ट विथ इज ऑब्वियसली पेपर ए। ओके, नाउ कमिंग टू पेपर ए, अच्छा पेपर बी में एक और चीज मुझे मेंशन करना है, कोर्स नोट्स आर वेरी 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 इंपॉर्टेंट। आई हैव सेड इट फ्रॉम डे वन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। सब लोग पूछते हैं कि कहाँ से कितने सम्स करें, जितने भी सम्स क्लास में करवाए ना दीज आर मोर देन इनफ। अगर आप इन्हीं सम्स को 2 या 3 बार कर लोगे खुद से देन इट्स मोर देन इनफ, मोर देन इनफ। एंड कोर्स नोट्स एटलीस्ट यू हैव टू रीड 3 times मिनिमम, मिनिमम 3 times, इट विल नॉट टेक मच टाइम। हर चैप्टर के मे बी यू आर गेटिंग, कोई कोई चैप्टर्स में कोर्स नोट्स है भी नहीं, जिन चैप्टर्स में है इट विल आइदर टेक यू 15 minutes 20 minutes ऐसे टू गो थ्रू द कोर्स नोट्स। एक दिन में बैठा 5-6 chapters का कोर्स नोट्स कर लिया, ठीक है। तो कोर्स नोट्स इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट एंड समरी भी दिए हुए हैं कोई कोई चैप्टर्स के, दीज टू थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। उसके बाद आ जाता है मॉक पेपर्स, ऑल द 3 mock papers वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, काफी बारी मॉक पेपर्स से क्वेश्चन आ जाते हैं। उसके बाद पास्ट पेपर्स, व्हेन आई से पास्ट पेपर्स, 4 past papers है आपके पास, 2019 के 2 past papers, 2020 का एक एंड 2021 का एक, सो 4 योर पास्ट पेपर्स, 3 mock papers, दैट मीन्स 7 papers विच यू हैव टू यू कैन सिट एंड गिव एज अ मॉक, ठीक है। यू कैन असेस योर सेल्फ कि आप कहाँ गलत जा रहे हो। नाउ व्हेन टू गिव द मॉक, दिस इज द करेक्ट टाइम। आपका एक बार पूरा सिलेबस हो गया, अभी अभी एक्चुअली मेनी पीपल हैव नॉट इवन कम्प्लीटेड द सिलेबस। आप जितना जल्दी सिलेबस खत्म करो उसके बाद जस्ट गिव द मॉक। ये मैं क्यों बोल रही हूँ एक मॉक दे दिया 2 mock, इससे आपको आइडिया लगेगा कि आपको किस टॉपिक पे कॉन्सेंट्रेट करना है, बिकॉज यू हैव जस्ट 1 month। CS2 इज अ बिग सिलेबस जहाँ पे 4 एकदम ही इंडिपेंडेंट चीजें हैं, एक है स्टोकास्टिक CT4 का, सर्वाइवल CT4 का, CT6 टॉपिक्स एंड द न्यू चैप्टर्स, द न्यू 4 chapters आर ऑल्सो अनरिलेटेड टू ईच अदर, राइट। सो मैंने 4 sections में हमेशा से CS2 को बांटा है। सो वॉट आई कैन सजेस्ट यहाँ पे, जब आप एक मॉक पेपर दोगे या फिर पास्ट पेपर कोई भी एक चीज आप सॉल्व करोगे यू विल रियलाइज वेर यू आर लैकिंग इन दीज 4। अगर आपका सर्वाइवल वीक है या स्टोकास्टिक वीक है उसको आप पहले लेके रिवाइज करना स्टार्ट करो। अगर आप देख रहे हो जरूरी नहीं, यू माइट बिलीव दैट आपका स्टोकास्टिक वीक है, क्यों,
क्योंकि स्टोकास्टिक सब बोलते हैं डिफिकल्ट है, बट जरूरी नहीं कि आपके साथ वैसा केस हो, ये इन जनरल केस है. यू आर डिफरेंट फ्रॉम ऑल अदर्स, राइट? तो ऐसा जरूरी नहीं कि आपका भी स्टोकास्टिक ही वीक हो. तो आप क्या करोगे, आप एक बार जब मॉक दोगे तब आपको रियलाइज होगा कि आपका क्या वीक पॉइंट है. अब बहुत लोग डरते हैं कि एक बार और रिवाइज कर लेते हैं फिर देते हैं मॉक. वो रिविजन इज नेवर एंडिंग टिल द डे ऑफ एग्जाम. आपको लगेगा अरे रिविजन तो कम पड़ गया, रिविजन इज नेवर एंडिंग, ट्रस्ट मी बींग अ स्टूडेंट, रिविजन इज नेवर एंडिंग. बट अगर आप लोग स्मार्ट रिविजन करोगे, क्योंकि यहाँ पे CS2 यू हैव टू टेक अ स्मार्ट स्टेप. यहाँ पे आपको देखना है कि वॉट इज योर वीक पॉइंट, उसको पहले रिवाइज करना है. आर यू अंडरस्टैंडिंग? एंड दिस इज स्पेशली फॉर दोज जिनके पास टाइम कम है, जिनका टाइम इज द बिगेस्ट कंस्ट्रेंट, ये उनके लिए है. एक बार मॉक दो, यू विल अंडरस्टैंड आप कहाँ लैक करो, उसको पहले पकड़ो. बहुत लोग मे बी आपको रियलाइज होगा मॉक देते वक्त, आई एम लैकिंग इन माई टाइपिंग स्पीड, आई एम लैकिंग इन माई नोटेशंस, मैं मैथमेटिकल नोटेशंस नहीं लिख पा रही. तो यू विल रियलाइज एंड यू विल वर्क ऑन इट फर्स्ट. ये चीज आपको अगर एंड में पता चलता है ना कि वॉट इज योर वीकनेस, देर इज नो टाइम टू इम्प्रूव एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. नाउ इज द टाइम यू कैन इम्प्रूव एंड वर्क ऑन योर वीकनेस. करेक्ट? ओके. सो दिस वॉज अबाउट नाउ. अब कैसे, थोड़ा मैं जस्ट बता देती हूँ कैसे आपको पढ़ना है. इफ यू हैव ऑलरेडी कंप्लीटेड ऑल द सम्स, पास पेपर्स, रिविजन नोट्स, कंपाइलर, ऑल ऑफ दीज, वापस से रिवाइज करते समय उसको गो थ्रू करो. नाउ मेनी ऑफ द स्टूडेंट्स, नॉट लाइक आपको लग रहा होगा, आप एक जन, काफी जनों ने मुझे कॉल करके खाली एक चीज बोला, सम्स खुद से वापस से नहीं बन रहे. हमने एक बार किया है क्लास में, आपने भी कराया है, बट अब जब खुद से करने बैठ रहे हैं ना तो वो पूरा नहीं बन रहा. एक बार पीछे देखना पड़ रहा है आंसर, फिर वो बन जा रहा है, बट देखना पड़ रहा है. ऐसा कोई बात नहीं, देखना पड़ेगा, क्योंकि CS2 सारे इंडिपेंडेंट टॉपिक्स हैं, कुछ भी रिलेटेड नहीं है. तो इस दिमाग में आप कितना ही ले पाओगे, सही है? सो इफ दिस इज योर फर्स्ट रिविजन, व्हेन आई से फर्स्ट रिविजन, आपने एक बार ऑलरेडी सम्स बना लिया है, अब आप वापस से दोबारा गो थ्रू कर रहे हो. इस फर्स्ट रिविजन में अगर आपके पास 10 सम्स है, इसमें से 5 या 6, 5 या 4 सम्स खुद से बनेगा, बाकी सम्स खुद से वापस नहीं बनेगा. बट डू नॉट गेट स्ट्रेस्ड आउट ओनली बिकॉज ऑफ दिस रीजन कि मेरे से बाकी 5-6 सम्स नहीं बन रहे. अगर आप पीछे देख रहे हो और आपको समझ में आ रहा है, दैट इज एन अचीवमेंट, वही चाहिए था. क्योंकि फर्स्ट टाइम में आपको वो सम समझ में नहीं आए थे, बट अब वो आपको आ रहे हैं समझ में. सो फर्स्ट रिविजन में क्या होता है ना कि आप सम्स गो थ्रू करते हो, जो आपको लगता है हाँ डिफिकल्ट है वो आप खुद से बना के करते हो, ठीक है? सारे सम्स आपको फिर से नहीं बनाने, इतना टाइम नहीं है हमारे पास, यू हैव टू गो थ्रू, ठीक है? जिनके पास टाइम एकदम ही कम नहीं है, वो वापस से बना ही नहीं पाएंगे, दे जस्ट हैव टू गो थ्रू, दैट इज ओनली देयर लास्ट रिजॉर्ट, दे विल हैव टू जस्ट गो थ्रू. उनके पास दोबारा बनाने का भी टाइम है. दिस इज फॉर दोज हु हैवंट येट कंप्लीटेड द सिलेबस, बट जिन्होंने कर लिया, यू कैन स्टिल मेक द सम्स जो आपको डिफिकल्ट लगे. इन द सेकेंड रिविजन, सो द फर्स्ट रिविजन शुड टेक मैक्सिमम ऑफ 15 डेज, दिस इज द मैक्सिमम, राइट? दिस इज द मैक्सिमम आई एम सेइंग. उससे कम भी लग सकते हैं अगर आप ज्यादा टाइम डिनोट करते हो. एंड व्हेन आई से रिविजन, ऐसा नहीं कि पूरा दिन पेपर ए को ही रिवाइज कर रहे हो, पेपर ए एंड पेपर बी को इक्वली रिवाइज करो, ठीक है? पेपर बी को भी टाइम दो, लाइक 2 hours. एंड अगर सो वट एवर टाइम यू आर टेकिंग आउट, गिव 40%, 30% टू पेपर बी एंड 60-65% टू पेपर ए. दिस शुड बी द ब्रेक डाउन. डू नॉट स्किप पेपर बी, बिकॉज I've seen with experience, I've seen this a lot many times. Paper B के वजह से काफी लोग सिर्फ paper B के वजह से pass होते हैं, ठीक है? So this is there. So आप लोग को second जब revision आप लोग करोगे, उस समय आप लोग को just go through करना है, सारे sums को बनाना भी नहीं, मे भी एक या दो को बना लिया, पर वो भी जरूरत नहीं है. And you mark the sums which you consider in the second revision to be difficult. In the third revision, I don't say third revision, but it's just going through before the exam, you go through the compiler sums and you just see those marked sums. That's it. Aur maine classes mein bhi kuch kuch bataya hai ki jo aap log sums karte ho to comments are very very important in CS2. CS2 A mein bhi kaafi commenting aata hai, CS2 B mein 20 marks ka comment aata hai. तो उसमें मैंने क्लास में जैसे आप लोगों को समझाया था कि जो आप लोग कोई पर्टिकुलर चैप्टर कर रहे हो, जैसे हम लोग जब चैप्टर 6 to 8 कर रहे थे तो हम लोग दिख रहे थे काफी कमेंट्स सिमिलर थे, तो मैंने क्या बोला था, एक जगह पे लिख लो, मेक अ लिस्ट ऑफ ऑल द प्रोबेबल कमेंट्स विच यू कैन डू, उसको थोड़ा बहुत चेंज करके अकॉर्डिंग टू द मॉडल चेंज करके डाल दो. सो मेक श्योर इफ यू हैवंट डन इट, यू डू इट इन योर फर्स्ट रिविजन.
इट्स वेरी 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 इंपॉर्टेंट, ट्रस्ट मी, क्योंकि एग्जाम के जस्ट पहले आपको कमेंट्स गो थ्रू करना, आपको एग्जाम में वो याद रहेगा, पेपर ए में भी पेपर बी में भी. सो दिस कमेंटिंग, क्योंकि ये जो 15-20 मार्क्स है ये हम जाने नहीं दे सकते, नाइदर इन ए नॉर इन बी, जाने नहीं दे सकते, करेक्ट. तो आप लोग को एक बार जब आप लोगों ने लिस्ट बना लिया है ऑफ ऑल द कमेंट्स, गो थ्रू इट एंड एवरी डे का टारगेट्स बनाओ. ठीक है, मैं क्यों एवरी डे बोल रही हूँ, क्योंकि एवरी वीक जरूरी नहीं हम लोग वीकली टारगेट्स, क्योंकि अब तो टाइम कम है, तो जरूरी नहीं कि वीकली टारगेट्स बने. अब हम लोग इस पॉइंट पे एवरी डे का टारगेट्स बनाएंगे. सो आज मैंने कल का ही टारगेट बना लिया कि कल मैं क्या करूंगी, एंड आई विल डू दैट. उससे ज्यादा नहीं, उससे कम नहीं, डू नॉट बर्डन योर सेल्फ, बिकॉज CS2 ऐसा पेपर है, अगर आप बर्डन डाल दोगे आप भूल जाओगे जो आपने पढ़ा है, आप भूल जाओगे. सो डू नॉट ओवर बर्डन योर सेल्फ, जितना आप एवरी डे का टारगेट. अब टारगेट कैसे बनाए, मुझे कैसे पता मेरा टारगेट सही है कि नहीं, आपको पता है कि आपके पास कितने दिन है और आपको कितनी बारी और रिविजन करने, फर्स्ट रिविजन, सेकेंड रिविजन, थर्ड रिविजन. और ऐसा जरूरी नहीं कि अगर आपके पास टाइम नहीं तो ये नहीं हो पाएगा, ये हो पाएगा. थर्ड रिविजन विल टेक ओनली 2 days, यू आर जस्ट गोइंग थ्रू इट एंड जो दिमाग समझे वो देख रहे हो. सेकेंड रिविजन 5-6 days, दैट्स इट, दैट इज हाउ इट विल वर्क. तो सबके पास टाइम होता है टू डू 3 revisions. क्लियर, ये हो गया आपका पेपर ए का. अब आप लोग नए चैप्टर्स को कैसे करोगे, नए चैप्टर्स को आपको मटीरियल को ही अच्छे से पढ़ना है. ठीक है, मैंने क्लास में भी पढ़ाया है, आपने खुद से भी पढ़ा है, आप मैंने कुछ कुछ चीजें मार्क करवाई थी, आपने खुद भी मार्क किया है. यू हैव टू जस्ट गो थ्रू इट. फर्स्ट रिविजन का जब बात करते हैं, रीड कर लो, बहुत कम टाइम लगेगा रीड करने में, ट्रस्ट मी उतना टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि आपने ऑलरेडी पढ़ा है, आपको पता है कहाँ पे क्या है. सेकेंड टाइम जस्ट अंडरलाइन पोर्शन, फ्लिप द पेजेस, एंड थर्ड टाइम द सेम थिंग. एंड जो भी मार्क, मेक श्योर आप सारे सम्स कर रहे हो ऑफ द न्यू चैप्टर्स, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि और कोई आपके पास रिसोर्स है नहीं, लीविंग द पास्ट पेपर्स एंड द मॉक पेपर्स, आपके पास और कोई रिसोर्स है नहीं फॉर द न्यू चैप्टर्स, राइट. दिस इज फॉर द न्यू चैप्टर्स. ऐसा एक भी टॉपिक नहीं है विच इज लेस इम्पॉर्टेंट, ऐसा एक भी टॉपिक नहीं है विच इज मोर इम्पॉर्टेंट, ये लास्ट टर्म का पेपर ने प्रूव कर दिया है. ऑल द टॉपिक्स आर इक्वली इम्पॉर्टेंट. ठीक है, एक चीज मैं बोल सकती हूँ, स्कोरिंग टॉपिक्स होते हैं कुछ कुछ, जैसे कि CT4 का सर्वाइवल, Chapter 6 to Chapter 11, ये पोर्शन मैंने हमेशा से बोला है कि स्कोरिंग है, क्योंकि सेम टाइप के सम्स है, खाली थोड़ा मॉडल अलग कर बना दिया, कभी रैट्स दे दिया, कभी डॉग्स दे दिया, कैट्स दे दिया, ये खाली करते हैं हम लोग. बाकी तो नेल्सन आइलैंड, कैप्टन मेयर, उसके बाद ECX, वो सारा कैलकुलेशन सेम है. तो पेपर में जो आपको देखे कि ये है तो आपको मालूम है ये आपको पहले अटेम्प्ट करना है. इजी चीज हम पहले करते हैं, डिफिकल्ट चीज हम बाद में करते हैं. क्यों, इजी चीज में अपना मार्क्स आ गया, फिर तो डिफिकल्ट में आपको अपना दिमाग लगा के उसको करना है. हर पेपर में 15-20 मार्क्स ऐसा होगा जो थोड़ा डिफिकल्ट होगा, विच यू विल रिक्वायर दैट एनालिटिकल माइंडसेट. अगर उस समय स्ट्राइक कर गया तो कर गया, अदरवाइज बाद में वो स्ट्राइक नहीं करता, मतलब एग्जाम में स्ट्राइक नहीं करता, एग्जाम के बाद भले ही आपको वो चीज स्ट्राइक कर जाए. ऐसा अब वो मार्क्स, सपोज मेरे साथ, मेरे को वो स्ट्राइक कर गया, ठीक है, किसी और को नहीं करा, एग्जाम के बाद उसको करा स्ट्राइक. सो दिस हैपेंस, दिस इज समथिंग विच इज कम्प्लीटली अनअवॉइडेबल. और ये बोल सकते हो कि ये आपका माइंड सेट पे भी डिपेंड करता है कि आपका एग्जाम में कैसा माइंड सेट है. बट 15-20 मार्क्स ऐसा पक्का आएगा, जो सबसे अच्छा स्टूडेंट भी है ना, जिसने बहुत पढ़ा है, बहुत इंटेलिजेंट है, उससे भी थोड़ा डिफिकल्टी से बनेगा 15-20 मार्क्स. ये ध्यान में रखना, दिस इज देयर ट्रू फॉर ऑल द पेपर्स, फॉर ऑल द पेपर्स. ठीक है, आराम से अटेम्प्ट करने वाले क्वेश्चन होते हैं 60 मार्क्स के, फिर थोड़ा और दिमाग लगाने वाले होते हैं 20, और 20 जो और होते हैं उसमें बहुत आपको दिमाग लगाना पड़ता है. दिस इज ट्रू एवरीवेयर इन पेपर ए, इन पेपर बी बोथ. क्लियर, व्हेन यू आर गिविंग योर एग्जाम, मॉक पेपर, एनीथिंग, अब तो आप लोग एनीवे वर्ड में दे रहे हो, डजंट मैटर, आप कैसे भी बनाओ, आप अगर क्वेश्चन 2 कर रहे हो आप उसके ऊपर क्वेश्चन 1 इंसर्ट कर सकते हो, इट्स इन वर्ड. जब हम लोग पेन पेपर पे करते थे तब अब वो चीज नहीं हो पाता था, दैट वाज नॉट पॉसिबल. बट अब मैं क्या बोलूंगी, जो इजी क्वेश्चंस है प्लीज उसको अटेम्प्ट करो, डू नॉट वेस्ट टाइम ऑन डिफिकल्ट क्वेश्चंस. लास्ट टाइम सेम हुआ था, एक दो लोगों ने वही डिफिकल्ट क्वेश्चंस पे टाइम वेस्ट कर दिया, तो वो इजी क्वेश्चंस उनका छूट गया एंड. दिस इज नॉट व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू वर्क स्मार्टली, यू हैव टू क्लियर द पेपर, दैट इज द रीजन यू आर स्टडिंग सो मच. क्लियर है, तो अगर वो चाहे आप 1 मार्क्स से क्लियर करो, 10 मार्क्स से क्लियर करो, आपने क्लियर तो किया है ना, 5 साल के बाद वो याद रहेगा कि क्लियर किया है,
ये याद नहीं रहेगा कि मेरा 95 आया था या मेरा 67 आया था। क्लियर? दोनों ने किया है, क्लियर? दोनों ने किया है। अब वो जो 67 आया ना, उसने पढ़ के वैसे क्लियर किया, उसने स्मार्ट स्टडी करके बस क्लियर कर लिया पेपर। और जिसने 95 आया जिसका, यस उसने काफी हार्डवर्क भी किया, एंड दैट पर्सन इज इंटेलिजेंट। खाली ये चीज आप डिस्टिंग्विश कर पाते हो मार्क्स में, बट क्लियर टू एट एंड ऑफ द डे क्लियर किया, पेपर क्लियर हो गया। समझ लो, सो इट्स वेरी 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 इंपॉर्टेंट यू स्टडी स्मार्टली। अब पेपर बी को कैसे करना है, मैंने बोल दिया कोर्स नोट्स गो थ्रू करो, जो सम्स करवाए हैं फर्स्ट डिविजन में जस्ट गो थ्रू इट, डू नॉट डू ऑल द सम्स। कोई हर एक टॉपिक का एक एक सम कर सकते हो, ये मेरे, मैं अब एकदम 100% से नहीं बोल रही, बट दिस इज सीन दैट मार्कोव चेन हर बार आया है, मार्कोव चेन पैकेज लास्ट टाइम, उसके लास्ट टाइम एवरी टाइम इट हैज कम, मे बी फॉर 10 मार्क्स, 12 मार्क्स, वॉट एवर, 15 मार्क्स, 20 मार्क्स, वो पक्का आएगा। ठीक है, अगेन मैंने इसे पक्का आएगा, नहीं आया तो मुझे पकड़ना मत। ये मैंने देखा है कि पास चारों टर्म के पेपर्स में आया था, तो इस बार भी आ सकता है। इट्स वेरी सिंपल, आप लोग खाली गो थ्रू करना। ठीक है, उसके बाद हर एक टाइप के, अगेन हर एक टाइप के सम्स एक एक बार देख लो, बना लो आर में। क्यों मैं बोल रही हूँ बना लो आर में, बिकॉज आर में पैकेजेस, लाइब्रेरीज, इसका बहुत झमेला है। अगर आप एग्जाम अभी से नहीं थोड़ा करके रखोगे और एग्जाम टाइम में भी आपका पैकेज नहीं, पैकेजेस प्लीज पहले से इंस्टॉल करके रखना। आई विल गिव यू द लिस्ट ऑफ पैकेजेस, IIFO भी देता है, IIA भी देता है। मेक श्योर ऑल ऑफ दीज पैकेजेस आर प्री इंस्टॉल्ड, पहले से इंस्टॉल्ड है, लोडेड है। क्यों? क्योंकि एग्जाम के टाइम आपको इतना टाइम नहीं मिलेगा टू इंस्टॉल दैट पैकेज, एंड अगर वो पैकेज उस समय इंस्टॉल नहीं हुआ, मतलब आपका वो क्वेश्चन गया, आप नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये ध्यान रखना। मैं लिस्ट ऑफ पैकेज ग्रुप में भी भेजूंगी, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि वो सारे पैकेजेस आप इंस्टॉल पहले से करके रखो। ठीक है, दिस इज वन पॉइंट। उसके बाद यस, पेपर बी का रिविजन कैसे करना है, मैंने पेपर ए का बता दिया। पेपर बी का हर एक सम जो है, हर एक सम खाली फर्स्ट रिविजन में गो थ्रू कर रहे हो। कोई कोई सम जो आपको लग रहा है नहीं चल रहा, अरे बना लेना चाहिए। अब मैंने आपको ये, आप लोग को याद होगा मैंने क्लासेस में बोला है, ये ना थोड़ा कम इम्पोर्टेंट है, ऐसे मैंने बोला है क्लास में, वो सम खाली देखना है, बनाना नहीं है। और मैंने कोई कोई सम्स के लिए बोला है वेरी इंपॉर्टेंट, वो आप लोगों को बनाना, और आप लोगों को अब खुद से पढ़ के भी समझ में आ जाएगा विच इज इम्पोर्टेंट विच इज नॉट इम्पोर्टेंट। सेकेंड रिविजन, अगेन यू जस्ट गो थ्रू। अगर आप लोग के पास हार्ड कॉपी है तो आप लोग वहां पे लिख के भी रख सकते हो द फंक्शन नेम्स एंड एवरीथिंग, ताकि सेकेंड रिविजन में आप खाली वो फंक्शन का नेम्स देख लिया, आपको याद आ गया कि हाँ ये ऐसे ऐसे होगा ये वाला। थर्ड रिविजन, कुछ रिविजन नहीं है, ओनली कोर्स नोट्स, ओनली कोर्स नोट्स। कोर्स नोट्स हर रिविजन में पढ़ने हैं, सो बेसिकली 3 बार कोर्स नोट्स को रीड करना ही है। कोर्स नोट्स इज योर बाइबल फॉर पेपर बी, ट्रस्ट मी, कोर्स नोट्स रीड करना ही है, राइट? सो दिस इज योर पेपर बी, पेपर ए। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दैट टाइम बहुत कम है, 1 month है, 1 month इज मोर देन इनफ, कोई दिक्कत नहीं है। इवन इफ यू हैवंट कम्प्लीटेड योर सिलेबस, मैंने पर्सनली बहुत लोगों से बात कर लिया है जिनका सिलेबस नहीं खत्म है, तो मैंने आपको उस तरीके से गाइड किया, मैंने जिस तरीके से गाइड किया उसी तरीके से प्लीज आपको करना पड़ेगा अपना टाइम टेबल फॉलो, अदरवाइज आप मेरे ये जो रिविजन है इसको फॉलो नहीं कर पाओगे। ठीक है, सो ये सब चीज हो गया। लास्टली आई विल से आई हैव ऑल्सो रिटन अ फ्यू पॉइंट्स। हाँ बस ये, एंड यस कुछ भी आ सकते हैं, वैसा बिल्कुल नहीं है। अब आप मन में सोच के जा रहे हो कि ये तो मोर्टैलिटी प्रोजेक्शन लास्ट टाइम कॉपुलस के 2 सम आ गए, इस बार मैं थोड़ा सा कम इम्पोर्टेंस दूंगा, तो इस बार वापस आएगा, याद रखना। जो आप सोचोगे उसका उल्टा होगा, तो इसीलिए मेक श्योर यू डू इट नाइसली। यस, जैसे आई वॉज सेइंग कि कुछ कुछ चीजें होते हैं विच आर इजी टू स्कोर, लाइक अगर मैं बोलूँ CT6 और CT4 का कंपेयर करें, CT4 के सर्वाइवल इज इजी टू स्कोर। CT6 में ऐसा कुछ लॉस डिस्ट्रीब्यूशन का या रूइन थ्योरी रिस्क मॉडल का सम आ गया जो मे बी आप नहीं कर पाए, बिकॉज इट्स डिस्ट्रीब्यूशन प्रोबेबिलिटी कुछ ऐसा आ गया जो आप नहीं कर पाए, तो आप नहीं कर पाओगे अच्छे से। बट सर्वाइवल यू नो द मेथड्स, इट्स मैकेनिकल, आप कर सकते हो, दैट इज स्कोरिंग। स्टोकास्टिक, यस कोई एक मॉडल आ गया आपसे, NCD मॉडल नहीं बना आपसे, उसका ट्रांजिशन मैट्रिक्स नहीं बना, तो आप मे भी आगे नहीं प्रोसीड कर पाओ, मे बी, करेक्ट? बट यस दीज पोर्शंस आर स्कोरिंग। I will also say that the new chapters are also very very scoring. Why? Because ये जो new chapters है ना, इससे सब conceptual questions आएंगे, कुछ भी difficult नहीं आएगा। अगर आपका concepts clear है, last time भी वही same हुआ था, Coppola's machine learning के conceptual questions थे, अगर आपके concepts clear है, तो new chapters, survival, these two are easy topics in terms of scoring. Stochastic कब difficult हो जाता है, जब आपको model नहीं बनता, model बन गया तो it's easy. स्टोकास्टिक में भी अगेन सबका अपना अपना होता है, किसी को मार्कोव चेन इजी लगता है, किसी को जंप इजी लगता है, इट्स एंटायरली अप टू यू।
यस सीटी सिक्स इज इजी, बट सीटी सिक्स में कभी क्या हो जाता है, टाइम सीरीज लेंदी हो गया तो उसमें थोड़ा टाइम लग गया करने में. अगेन टाइम सीरीज इज ऑल्सो वेरी मैकेनिकल, सेम टाइप ऑफ क्वेश्चंस ऑलवेज बिकम, ऑलवेज सेम टाइप ऑफ क्वेश्चंस आर ओनली कमिंग. ठीक है, तो ये आपका पूरा ब्रेकडाउन है. अब हम लोग पहले किससे स्टार्ट करें, क्या पहले सीटी सिक्स रिवाइज करना स्टार्ट करें, सीटी फोर रिवाइज करना स्टार्ट करें, या न्यू चैप्टर से करें, वो आपको कब पता चलेगा, जब आप लोग अपना पेपर, एक पेपर या दो पेपर दोगे तब आपको रियलाइज हो जाएगा. अगर नहीं तो आई कैन जस्ट गाइड यू इन माई वे, आप लोग का जरूरी नहीं सेम हो. वट आई विल सजेस्ट इज पहले इजी, पहले डिफिकल्ट चीज रिवाइज करो, मतलब पहले स्टार्ट विथ स्टोकास्टिक, सीटी फोर का स्टोकास्टिक. क्यों? क्योंकि अभी तो 15 डेज है, तो अभी मेरे मन में ऐसा रहता है माइंडसेट कि 15 डेज है फॉर रिवीजन, 15 डेज है फॉर रिवीजन, सो आई विल स्टार्ट विद स्टोकास्टिक, देन आई विल मूव टू सर्वाइवल, सीटी सीटी फोर का सर्वाइवल, एंड देन सीटी सिक्स टॉपिक्स, एंड देन द न्यू चैप्टर्स. दिस इज हाउ आई विल प्रोसीड. या फिर थर्ड आप लोग न्यू चैप्टर्स कर सकते हो और लास्ट में आप सीटी सिक्स के टॉपिक्स, दैट यू कैन डू. क्यों? क्योंकि एग्जाम के 5 डेज पहले और एग्जाम के 15 डेज पहले का माइंडसेट बहुत डिफरेंट होता है. 5 डेज पहले वी आर वेरी स्ट्रेस्ड आउट, क्या होगा क्या होगा. 15 डेज पहले उतना स्ट्रेस नहीं है, यू ऑल के अभी जैसे अभी 1 मंथ है तो आप लोग इतने नहीं स्ट्रेस्ड हो. 15 डेज बाद आप थोड़े ज्यादा आपको रियलाइज होते जाएगा कि हाँ एग्जाम आने वाले, तो वो चीज रहते हैं. तो शांत दिमाग से डिफिकल्ट चीज पढ़ो, एंड थोड़ा जब हाइपर रहोगे तो आप लोग इजी चीज मैनेज कर सकते हो. दिस इज माई लॉजिक, दिस इज माई वे ऑफ डूइंग इट, आप लोग का डिफरेंट हो सकता है जैसे मैंने बोला. क्लियर? ये आप लोग का फॉलो कर सकते हो आप लोग रिविजन के लिए, बोथ फॉर पेपर ए एंड पेपर बी ऑलवेज. या दैट्स इट, और तो कुछ नहीं मुझे बोलना है. दीज वर द मेजर थिंग्स विच आई हैव टू सजेस्ट यू ऑल. ऑल्सो पास्ट पेपर, यस एक लास्ट चीज, जिन लोग आईएआई से दे रहे हैं मेक श्योर आप आईएआई का पास्ट 10 टर्म्स का पेपर आपने देखा है, एंड मटीरियल के सारे सम्स आपने देखे हैं, बैक क्वेश्चन, जो चैप्टर के मिडिल के क्वेश्चंस होते हैं, एंड एक्सरसाइनमेंट्स. व्हाई आई एम सेइंग दिस, बिकॉज काफी बारी आईएआई डायरेक्टली मटेरियल से, एक्सरसाइनमेंट से, पास्ट पीछे के क्वेश्चन से ले लेता है. ठीक है, सो दीज थिंग्स आर वेरी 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 इंपॉर्टेंट फॉर पीपल गिविंग फ्रॉम आईएआई. क्लियर? ऑलवेज बी रिलैक्स्ड, स्ट्रेस्ड आउट मत हो, इट्स जस्ट एन एग्जाम. अगर नहीं भी क्लियर हुआ कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम ही तो था, ऐसा कुछ नहीं हुआ कि लाइफ ही. बट यस 1 मंथ का जो टाइम है, गिव योर 100%, डू नॉट थिंक अबाउट आउटकम क्या होगा. अगर आप नेगेटिव सोच रहे हो तो पॉजिटिव का भी पॉसिबिलिटी है. आप लोग यही पढ़ रहे हो CS2 में कि सब चीजों का पॉसिबिलिटी है, सो वाई टू थिंक ऑफ नेगेटिव पॉसिबिलिटी व्हेन वी कैन थिंक ऑफ पॉजिटिव पॉसिबिलिटी. सही है, तो आप लोग पॉजिटिव पॉसिबिलिटी के बारे में सोचो कि मेरा पेपर क्लियर हो जाएगा, इंस्टेड ऑफ ऑल डे थिंकिंग कि नहीं क्लियर होगा तो क्या करेंगे. अभी से ही लोगों का प्लानिंग स्टार्ट हो जाता है कि नहीं क्लियर. दो टाइप के लोग होते हैं, एक होते हैं जो सोचते हैं कि एग्जाम के बाद जाएंगे पार्टी करने, एक होते हैं जो सोचते हैं एग्जाम के बाद शायद वापस CS2 पढ़ना पड़ेगा. ठीक है, दो टाइप के लोग होते हैं. तो बी द फर्स्ट वन, एग्जाम के बाद पार्टी करने जाने, इस मूड से पढ़ाई करो अभी कि 1 मंथ पढ़ना है फिर उसके बाद पार्टी करना है, ट्रैक पे जाना है, एंड ऑल ऑफ दोस थिंग्स. ठीक है, तो दिस दिस इज इट, दिस इज वॉट आई वॉन्टेड टू से. एवरी डे ड्रिंक अ लॉट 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 ऑफ वॉटर. पर्सनली आई एम सेइंग दिस क्योंकि व्हेन आई यूज टू स्टडी आई यूज टू ड्रिंक लॉट ऑफ वॉटर, क्योंकि बहुत डिहाइड्रेशन हो जाता है, अभी वेदर भी वैसा है. सो ड्रिंक लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ वॉटर. एक सम किया पानी पियो, एक सम किया पानी पियो, मस्त एकदम. ठीक है, यस एनीथिंग एल्स, किसी को कुछ पूछना है अब यू कैन रेज योर हैंड. नहीं, एंड अगर किसी को वैसा कुछ पर्सनल प्रॉब्लम या कुछ वैसा हो रहा है जस्ट मैसेज मी, डू नॉट स्ट्रेस आउट प्लीज. पानी पीने का क्यों मैं बोल रही हूँ, पानी पीने से स्ट्रेस नहीं होता, पता नहीं, आई बिलीव दिस. तो पानी पीते रहा करो, एंड डू नॉट एट ऑल स्ट्रेस, ब्रेक करो एवरी डे का, टारगेट्स बनाओ एंड उसको मीट करो, दैट्स इट, और कुछ नहीं करना हमें. क्लियर? एंड लास्टली मेरा जो कॉपी है पेपर ए का, इट्स वेरी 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 इंपॉर्टेंट. क्योंकि क्या होता है ना कि क्वेश्चंस आप कब कर पाते हो, जब आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होते हैं. और कॉन्सेप्ट्स कब क्लियर होंगे, जब आपको कॉपी को आपने 10 बार रीड कर लिया. कॉपी को बहुत बार रीड करना है, एवरी डे एक चैप्टर कॉपी का रीड करो, एवरी डे 2 या 3 चैप्टर्स एवरी डे कॉपी का रीड करो. ट्रस्ट मी अभी नहीं पता चलेगा, एग्जाम के टाइम ये चीज रियलाइज होगा कि कॉपी की वजह से एक्चुअली वी कुड डू दिस सम, नॉट बिकॉज वी हैव सॉल्व 100 सम्स बट बिकॉज आवर कॉन्सेप्ट वाज क्लियर. दिस इज अ वेरी like this is a true thing which I'm saying. okay, किसी को कुछ पूछना है पर्सनल वैसा कुछ, अगर आप मुझे टेक्स्ट भी कर सकते हो कोई प्रॉब्लम नहीं है.
after this. Okay, so we will talk about mocks and doubts what's chalte rahega. This was just a general session ki aap logo 1 month ke liye kaise proceed karna hai. Do not stress out. Sabka paper clear hoga, don't worry at all. IEI वालों के लिए अभी आप थोड़ा अगर पेपर बी पे कम फोकस करोगे तो चलता है, क्योंकि आपका 1 week है जो पूरा पूरा दिन आप पेपर बी को दे सकते हो. बट ऐसा नहीं, भूल जाओ अभी का. मैं क्या सजेस्ट करूंगी, अभी का 10 days, जैसे अगस्त पूरा पेपर बी करो, सितंबर का स्टार्टिंग का 8 days है जो 7 days है, तब आप पेपर बी छोड़ सकते हो, क्योंकि आपके पास फिर वो 1 week कंपेंसेट करने के लिए है फॉर IEI. ओके, एनीथिंग एल्स, एनीवन? नहीं, ठीक है, चलो, ऑल द बेस्ट एंड वी मीट इन आवर क्लासेस. यू ऑल कैन मैसेज मी अगर कुछ ऐसा प्रॉब्लम होता है तो. ठीक है, बाय.